गाइस बेचारा 10 था, 10 में से 1 बच गया है। इसका माँ मर गया है, इसका सब भाई बहन मर गया है, बेचारा 1 बच गया है। आजा आजा, अरे आ दूध लाया, दूध दूध, आ आ आजा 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 आजा, ले दूध दूध ले अपना थाली में। गरम है रे, गरम गरम। हाँ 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 हाँ, चप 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 बजा रहा है। पी पी ले ला। और रोटी भी है, रोटी रोटी खाने का मन करे तो रोटी खा ना। हाँ खा, रोटी खा, अच्छे से खा, दबा के खा बल्लू। खा खा खा। बेचारा अकेले बच गया, बहुत ही समस्या है। और इतना बड़ा साइड है, इसमें रात भर ये अकेला रहता है। कोई बड़ा डॉगी आकर कब इसको काट के मार देगा कोई पता नहीं। कुत्तों का ज़िंदगी बहुत ही ख़राब है। हाँ खा, यहीं पे खा, कोई नहीं ले जाएगा।